भाई तुर्कमान गेट से सोएब भाई आए हुए हैं। भाई को 2 कबूतर गिफ्ट में दिए भाई, जरतबंद चप सराजी। एक बाजू इस साइड का, एक बाजू इस साइड का गिफ्ट में दिए मेरे भाई। दोनों औरतें लड़ते हुए कबूतर है। और भाई ने शॉपिंग करी है आज 50 कबूतरों की। बाहर कट्टे में डले हुए हैं। भाई को ये 2 कबूतर पसंद आए तो दे दिए भाई ये 2 कबूतर जरतबंद सराजी। कैसे कबूतर है भैया? बहुत बढ़िया भाई, बहुत अच्छे भाई। ठीक है भाई।